गर्मी का मौसम था। एक गरीब किसान ने खेत में मक्का बोया, पर कई दिनों तक बारिश नहीं हुई। फसल सूखने लगी। किसान रोज भगवान से प्रार्थना करता और रोता। एक दिन एक नीली चिड़िया आकर बोली, मैं बारिश ला सकती हूँ, पर बदले में सम्मान चाहिए। किसान ने वादा किया कि वो कभी अहंकार नहीं करेगा। चिड़िया आसमान में उड़ गई और घने बादल ले आई। जोरदार बारिश हुई, खेत लहलहा उठे, फसल खूब हुई। समय बीतने पर किसान अमीर हो गया और अपना वादा भूल गया। उसने गरीबों को दुत्कारना शुरू कर दिया। तभी चिड़िया आई, उदास होकर उड़ गई। अगले साल सूखा पड़ा और किसान को अपनी गलती समझ आई।